दोस्तों, एक प्रेग्नेंट गाय दलदल में फंस चुकी होती है। तभी गांव वाले आते हैं और उसको बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसको बाहर नहीं निकाल पाते हैं। तभी गांव वाले मिलकर रेस्क्यू टीम को फोन करते हैं। रेस्क्यू टीम वाले दौड़ कर आते हैं, लेकिन आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। देखिए दोस्तों, ये गाय बच गई।